वेलकम बैक टू प्ले व्लॉग्स। और ये है हमारा फाइनल डे इन एमपी, तो फिफ्थ व्लॉग और फाइनल व्लॉग ऑफ एमपी बाद में आएंगे, पर फाइनल डे है आज। तो चलो आपको दिखाता हूँ मैं कहाँ किस चीज़ से जा रहा हूँ। बस से जा रहा हूँ, ट्रेन से जा रहा हूँ, किससे जा रहा हूँ। वैसे आपको मैंने पिछले व्लॉग में एमपी के बताया था कि ट्रेन तो बंद है, बस से जाना पड़ेगा, पर आपको बताता हूँ मैं किस चीज़ से। लास्ट व्लॉग इन एमपी में जैसे कि आपको पहले बताया था, तो अभी मैं आपको लास्ट टाइम लैप्स दिखा देता हूँ एमपी के, मतलब वापस जहाँ मेरा घर है वहाँ के दिखाऊंगा, पर लास्ट एमपी के गाड़ी के दिखा देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं जिस चीज़ से जा रहा हूँ वो चीज़ मैंने बताऊँगा वहाँ पहुँच के। तो मैं आया हूँ रेलवे स्टेशन, क्योंकि मैं ट्रेन से जा रहा हूँ। आप सब सोच रहे होंगे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में तो कहा था कि ट्रेन बंद है, बस से जाना पड़ रहा है, तो कैसे जाओगे। तो एक बांद्रा टर्मिनल, बांद्रा मुंबई से कोई ट्रेन आ रही है, वो रतलाम से होते हुए उदयपुर जाती रहती। मतलब मेरा घर उदयपुर राजस्थान में है, मैं उदयपुर रहता हूँ, तो उदयपुर जाएगी, तो इसलिए हमने उसमें टिकट बुक करा लिया था। और ये बताना आपको टाइम लैप्स कैसे लगे गा आपको सीधा मैं ट्रेन में मिलता हूँ। वो ट्रेन में नहीं मिला, मैं प्लेटफॉर्म पर चल रहा हूँ। इस तरफ से मेरी ट्रेन है, तो मैं आपको एक बार ट्रेन दिखा देता हूँ कैसी है हमारी। बहुत अच्छी ट्रेन है टू उदयपुर से ट्रेन। आपको ट्रेन दिखा देता हूँ एक बार। ये ट्रेन रेल में बहुत ज़्यादा लंबी है, हम करीबन बहुत चल रहे हैं। हमारी सीट शायद तक लास्ट नंबर पर, लास्ट नंबर बहुत ज़्यादा दूर है। अभी तो हम बस ऐसा लगता है या 5th या 6th डब्बे भी हैं, पर हम करीबन 10 डब्बे क्रॉस कर चुके हैं, और आगे मेरे को लग रहा है 8 डब्बे अभी और हैं। तो मैं बीच में चल रहा हूँ, करीबन मुझसे 4 डब्बे आगे मेरे पापा चल रहे हैं, और मुझसे करीबन 1 डब्बे पीछे मेरी मम्मी चल रही है, नहीं 2 डब्बे पीछे। तो मैं क्या थोड़ा ब्लॉग बनाता जा रहा था, तो इसीलिए मैं थोड़ा बीच में चल रहा हूँ। देखते पापा को सीट मिलती है कि नहीं, तो जल्दी चलना पड़ेगा। पापा मुझसे 6 डब्बे आगे हो चुके हैं। ब्लॉग बनाने के चक्कर में थोड़ा लेट हो गया था। ओके, ट्रेन शूट की कम से कम 3 कास्ट लिए, तो और वहाँ पे एक और ट्रेन आ रही है इसमें आपको। ट्रेन भी हमारे जैसी ही है, ये हमारी ट्रेन, ये जो आई वो वाली ट्रेन। ये नई ट्रेनें बनी है, बाकी अंदर से सीट तो बैठने में देख के ऐसे ही लग रहा है, तो मुझे लग रहा है गाइस ये ट्रेन नहीं बनी है। ऐसा लगा ऐसी ट्रेनें सिर्फ रियल में एसी वाली दिखती है। ओह, ये एसी वाली है, सॉरी जल्दी से मिस्टेक हो गई। क्योंकि पहले भी मैंने ट्रेन के डब्बे देखे, वो उनके ना सीटें वैसी नॉर्मल ट्रेन में होती है, बैठने का रंग भी वैसी है, तो बाहर से ट्रेन इतनी अच्छी कर दी है, मतलब देख के आदमी खुश हो जाए। तो चलो मैं अभी ब्लॉग काटता हूँ, सीधा आपको ट्रेन में मिलता हूँ। इनमें 20 डब्बे नहीं है, कुल मिला के 48 डब्बे इस ट्रेन के अंदर। बहुत ज़्यादा लंबी ट्रेन है और ये नई ट्रेन है, मतलब करीबन 50 साल ही बनी है ये ट्रेन। चलो सीधा मैं आपको ट्रेन के अंदर ही मिलूँगा। मैंने 3 बार तो बोल दिया, पर बताना ज़रूरी होता है। बाहर से तो बहुत अच्छी है, पर अंदर से पुरानी ट्रेन जैसी है, तो अंदर से मैं नहीं दिखा पाऊँगा, क्योंकि थोड़ी भीड़ ज़्यादा अंदर लोग हैं बहुत। पर मैं सोचा था पहले कि शायद कोरोना के चक्कर में भीड़ कम होगी, पर नहीं, उतने ही लोग हैं जितने पहले होते थे। हाँ, उतने नहीं जितने पूरी भर जाती थी ट्रेन, इतने नहीं है। तो
व्यू नहीं दिखा पाऊँगा, उसके लिए सॉरी। तो इस ब्लॉग को यहाँ एंड नहीं करूँगा, मैं उदयपुर पहुँचने के बाद ही एंड करूँगा। होगा तो थोड़ा बहुत दिखा पाऊँगा आपको, क्योंकि 7 घंटे का रास्ता थोड़ा बहुत ज़रूर दिखा पाऊँगा, बाकी ज़्यादा तो इम्पॉसिबल है। क्योंकि मेरे को मतलब सीट नंबर मेरा खिड़की वाला नहीं है, मेरा सीट नंबर इस तरफ वाला है। मतलब हम, मेरे पापा मम्मी, मेरा तीनों का सीट नंबर इस तरफ वाला है। अगर खिड़की वाला होता तो मैं पक्का व्यू देता, पर खिड़की वाली सीट है, पर उस पर पता नहीं किसी ने अपना सामान रखा हुआ है, तो वहाँ का फिर आपको पक्का व्यू मिल जाएंगे। पर शायद थोड़ा ट्रेन में लोग ज़्यादा है तो ऐसे बातें नहीं कर पाऊँगा। आप थोड़े व्यू स्लोमो शॉट्स में व्यू के वो भी अच्छे से नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि जो मैं आपको एक खिड़की दिखाता हूँ इस ट्रेन की। इस ट्रेन की खिड़कियाँ ऐसी है, ऐसी है, पर थोड़ा बहुत कैमरा करके दिखा दूंगा, स्लोमो शॉट, टाइम लैप्स, ग्रीनरी आती है तो ग्रीनरी के व्यूज़। तो चलो मैं फिर सीधा आपको, मैं बात कुछ नहीं करूँगा, सीधा आपको व्यूज़ दिखाऊंगा। बाय बाय। मैं अभी ट्रेन के अंदर हूँ, सोचा व्लॉग शूट कर लूँ, भीड़ थोड़ी कम थी अभी, थोड़े मैंने स्लोमो शॉट्स भी दिखाए थे, तो बताना स्लोमो शॉट्स कैसे लगे, और आगे टाइम लैप्स भी दिखाऊंगा। बने रहिए इस वीडियो पे, ये बहुत इंटरेस्टिंग व्यूज़ आएंगे। ये छोटे मोटे थे, ये भी अच्छे व्यूज़ थे, थोड़े और बढ़िया व्यूज़ आएंगे। और मैं लास्ट तक इस ब्लॉग को उदयपुर तक चालू रखूँगा। कमेंट में जरूर बताना ब्लॉग कैसा लगा। MP to उदयपुर, उदयपुर to MP, दोनों में से कौन सा ब्लॉग ज़्यादा बेस्ट लगा था? क्योंकि उदयपुर राजस्थान टू MP गया था, उसमें बस में गया था। MP to उदयपुर आना तो राजस्थान आना तो वो ट्रेन से आ रहा हूँ। बताना अगर वो वीडियो नहीं देखी तो फटाफट मेरे चैनल पर जाओ, वो वीडियो देखो, और चैनल पर जा ही रहे तो सब्सक्राइब भी कर देना साथ में, और लाइक भी कर देना मेरी सभी वीडियोज़ को। तभी तो क्या इस वीडियो को लाइक कर देना, देखो और व्यूज़ दिखाता हूँ आगे आपको। तब तक के लिए 1 सेकेंड, ये ट्रेन थोड़ी रुकी थी इसलिए मैं सोचा व्लॉग शूट कर लूँ। तो अब व्लॉग यहाँ पे अब बात ख़त्म करते हैं, तो आगे दिखाता हूँ थोड़ा बहुत मैं आपको, और टाइम लगे। ट्रेन रुकी थी और हम चित्तौड़ पहुंच चुके हैं। हमने करीबन 190 किलोमीटर का रन कंप्लीट कर लिया है। हम करीबन 9:30 बजे निकले थे और अभी बज चुके हैं करीबन 1:30। तो अभी हमें करीबन 80 किलोमीटर का 80 to 90 किलोमीटर का रन कंप्लीट करना है। तो ट्रेन 80-90 किलोमीटर का रन में लेने में 2 घंटे लगाती है और 1 घंटा अभी चित्तौड़ में रुकेगी ट्रेन। हम चित्तौड़ पहुँच चुके हैं और आपको एक बार चित्तौड़ का बोर्ड दिखाते हैं। चित्तौड़गढ़ है यहाँ पर रेलवे, ये तो रेलवे सुरक्षा बल थाना यहाँ पे सामने तो मैं सोचा दिखा दूँ। अगर आपको टाइम लैप्स और स्लोमो दिखाया मैंने वो, अगर आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और 1 घंटा यहाँ ट्रेन रुकेगी, वैसे भी ट्रेन तो बिल्कुल पक चुका हूँ, थोड़ा और पकूँगा तो जितना हो सकेगा उतना मैं और दिखा दूँगा। चलो जब
तो थोड़ा आपको मैं इसकी प्लेटफॉर्म दिखा देता हूँ। ये है इधर से, ये है इधर से। वो गाइस आगे हमारा का डब्बा बहुत लास्ट में है। वो गाइस आगे थोड़ा नहीं दिख रहा होगा, वहाँ जाके कोई रेलवे स्टेशन स्टार्ट होता है। ये तो एंडिंग पॉइंट का है, वो देखो लास्ट चित्तौड़गढ़ का वो दिख गया, तो नहीं दिख रहा होगा। हाँ वो वहाँ पे मैं आपको चित्तौड़ पूरा दिखा दिया। मैंने आपको नीमच भी दिखाया था, और शायद तक नीमच का बस बोर्ड ही दिखाया मैंने। तो नीमच सिर्फ ट्रेन 5 मिनट की रुकी थी, यहाँ पे 1 घंटे के लिए रुकी है। तो आपसे अच्छे से बोल के बता दूँ कैसा है क्या नहीं है। फिलहाल तो बहुत कम लोग हैं यहाँ, बहुत कम। यहाँ नहीं है, आगे पता नहीं क्या आएगी ट्रेन। हमारा डब्बा करीबन 42 है, 41 वाला डब्बा है, कुछ पता नहीं क्या है वो, ऐसा वो वाला डब्बा है, पता नहीं क्या। आगे तो आगे और उससे बड़े बड़े दिखाता रहूँगा, और तो क्या स्लोमो टाइम लैप्स और दिखा दूँगा आपको। और क्या दिखा सकता हूँ ट्रेन के सफ़र में, ये दिखा सकते हैं। चलो आप भी स्लोमो टाइम लैप्स देखो। फाइनली रीच्ड उदयपुर। मैं उदयपुर पहुंच चुका हूं। हमारा सफ़र करीबन 7.5 घंटे का था। उसमें थोड़ी बहुत बातें की, थोड़े स्लोमो लिए, थोड़े टाइम लैप्स लिए। तो अब टाइम आ गया घर जाने का। तो हम उदयपुर रेलवे स्टेशन में उतरे, प्रतापनगर से रेलवे स्टेशन उतरे, क्योंकि उदयपुर रेलवे स्टेशन उदयपुर के बीच में आता है और हमारे लिए वो थोड़ा दूर पड़ता है, इसलिए हम वहाँ नहीं उतरे। हमारे तो पास में रेलवे स्टेशन नहीं है, प्रतापनगर रेलवे स्टेशन। हमारी ट्रेन जा रही है अब। इस ट्रेन मतलब इस स्टेशन पर उतर गए हम। इस वक्त को यहीं एंड नहीं करता हूँ मैं। थोड़ा एक बार बताना भूल गया, हमारी सुपर फास्ट एक्सप्रेस ट्रेन थी। जैसे कि आप देख ही पा रहे हो पीछे कितनी स्पीड में जा रही है वो। 1 सेकंड में उसने स्पीड पकड़ ली है पूरी। तो हाँ, तो इस व्लॉग को मैं यहीं एंड नहीं करूँगा। इस व्लॉग को मैं अपने घर के रास्ते में पहुँचते पहुँचते एंड कर दूँगा। तो बीच में थोड़ा बहुत और टाइम लैप्स भी दिखा दूँगा। तो चलो बने रहो इस वीडियो पे। तो इस व्लॉग को यहीं एंड कर देता, पर फिर मतलब कुछ नहीं निकल पाता, तो सोचा थोड़ा सा लंबा कर देते हैं।
क्योंकि बहुत पका दिया आपको टाइम लैप्स लोगों दिखा के, थोड़ा बहुत बातें कर लेता है और थोड़े से टाइम लैप्स और दिखा देता, तब तक मेरा भी टाइम पास हो जाएगा। तो तब घर पहुँचता हूँ तब तक थोड़ा टाइम लैप्स तो बने रहो। गया और आपने भी टाइम लैप्स देख लिया होंगे। अगर अच्छा लगे हो तो प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को और चैनल को नया सब्सक्राइब कर देना। तो इस वीडियो को मैं अपने घर पहुंच चुका हूँ, तो अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करता है। होप करता हूँ आपको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को, लाइक कर देना इस वीडियो को और ऑन नोटिफिकेशन और बेल आइकन दबा देना और ऑन नोटिफिकेशन ऑन करना।